वेलकम टू माय चैनल क्रिएशंस। तो आप सब कैसे हो गाइस? आई होप कि आप सब सेफ हो और अपने घर में हो। तो मैं आज आप सबके सामने जो है एक नया चैलेंज करने वाली हूँ, हिकअप्स चैलेंज, वो भी स्पाइसी फूड खा करके। यानी कि देख रहे होंगे आप सब कितना सारा चिलीज़ है इसमें। तो मैं ये स्पाइसी फूड खा करके जो है हिकअप्स का चैलेंज करूँगी और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। तो आई होप गाइस कि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा। तो अगर पसंद आएगा तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए गाइस, अब हम लोग इसे स्टार्ट करती हूँ। 1 2 3 स्टार्ट। टू स्पाइसी एंड साथ में ये चिलीज़ के साथ आपको दिख रहे होंगे बिल्कुल रेड चिलीज़ है। हिचकी आएगी कि नहीं आएगी पता नहीं, बट इट्स टू स्पाइसी। हिचकी कब आएगी मुझे? वन मोर चिलीज। देखिए गाइस, स्पाइसी। इतना स्पाइसी खाने का तो किसी को भी आ जाएगी। हमें तो कान से भी धुआं निकलने लगे थे। माय गॉड, इतना स्पाइसी खाना पड़ेगा। देखा गाइस आपने, इतना स्पाइसी फूड खाने के बाद इसको हिचकी नहीं आएगी, तो मुझे बहुत ज़्यादा हिचकी आने लगी है। तो आई होप गाइस कि आपको ये मेरा हिकअप चैलेंज पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ गाइस मेरी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना एंड सब्सक्राइब माई चैनल अगर मेरी वीडियो पे नए हो। और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ गाइस इसको ज़रूर लाइक करना, ओके। और अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट होगी तो मुझे रिक्वेस्ट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, ओके। बाय बाय, फिर मिलती हूँ मैं एक नए चैलेंज और एक नए वीडियो के साथ। बाय बाय।